हाय वेलकम टू एक्सोटिक पेट एसोसिएशन। माय नेम इज निशान। दोस्तों मेरे चैनल पे एक सस्पेंस का गिव अवे चल रहा है जिसका रिजल्ट मैं अनाउंस करूंगा 1 जनवरी 2021 में, और इसका भी डिटेल्स वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगा या एंड स्क्रीन में मैं लगा दूंगा। तो उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और उसके साथ जो बेल आइकन आता है उसको भी दबा दीजिएगा। तो दोस्तों मेरे पास अभी ये जो वीडियो आया है डबल कोट जर्मन शेफर्ड पपी का 45 डेज का मेल पपी का वीडियो ये आया है मेरे पास पुणे महाराष्ट्र से, एंड दिस कैन बी ट्रांसपोर्ट टू ऑल ओवर Maharashtra and nearby locations of Maharashtra, which can be reachable through buses or cars. तो किसी को चाहिए तो सेल्स नंबर इज ऑन स्क्रीन, इसमें कॉल करके आप डिटेल्स वगैरह ले सकते हैं। ये पुणे में अवेलेबल है और नियर बाई एरियाज ऑफ महाराष्ट्र तक डिलीवरी हो जाएगा, और इसका प्राइस है 17,000 ओनली। 17,000 इज द प्राइस फॉर दिस मेल पपी। तो होप गाइस आप लोग वीडियो अच्छा लगा लाइक करना, शेयर करना, आपको फिर कमेंट्स करना, और मैंने तो एक बार सब्सक्राइब करके ही निकलना।